বিধানসভা নির্বাচনের আগে আদিবাসীদের দাবি পূরণ না হলে বিজেপিকে সমর্থন করা থেকে বিরত থাকার কড়া হুঁশিয়ারি দিল সদৌ অসম অধিবাসী ছাত্র সংস্থার। আদিবাসীদের দৈনিক মজুরি দ্বিগুণ বৃদ্ধি করা জমির পাট্টা ও জনজাতিকরণের মর্যাদা প্রদানের দাবিতে সোমবার বরাকে প্রথমবারের মতো ধর্না ও বিক্ষোভ প্রদর্শন করল সংগঠন বিভিন্ন স্লোগানে উত্তাল করে তুললেন সদৌ অসম আদিবাসী ছাত্র সংস্থার কর্মকর্তারা দুই ঘন্টার এই প্রতিবাদী কার্যসূচিতে শতাধিক মহিলা ও পুরুষ একজোট হয়ে তাদের অধিকার আদায়ে কেন্দ্র ও রাজ্য সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করেন শিলচর ডাকবাংলো পয়েন্টে শহীদ ক্ষুদিরাম বসুর মূর্তির পাদদেশে জমায়েত হয়ে প্লেকার্ ও ব্যানার খাতি নিয়ে বিক্ষোভ প্রদর্শনের মাধ্যমে এলাকার আকাশ বাতাস সুমখরিত করে তুলেন সংস্থার কর্মকর্তারা এরপর সংস্থার তরফে কাছারি জেলা আয়ুক্ত মারফত ভারতের গৃহমন্ত্রী অমিত শাহের উদ্দেশ্যে একটি স্মারক লিপি প্রদান করা হয় সংবাদ মাধ্যমের কথা বলার সময়ে তাদের সাফ মন্তব্য নিজের অধিকার আদায়ে আগামীতে প্রয়োজনে সমস্ত রাস্তাঘাট বন্ধ করে বৃহত্তর গণ আন্দোলন গড়ে তুলতে পিছপা হবেন না বলেও সরকারকে সতর্ক করেছেন সংস্থার কর্মকর্তারা সুধি দর্শক খবরটি দেখার আগে আপনারা আমাদের আজকের বরাক ইউটিউব সাবস্ক্রাইব এবং ফেসবুকে ফলো করতে ভুলবেন না কিন্তু लोग रह रहे हैं लेकिन आज तक हम लोगों को उस जगह का कुछ भी डॉक्यूमेंट नहीं मिला कल अगर हम लोगों को जहाँ पे हम लोग काम करते हैं अगर मैनेजर से साथ कुछ हो गया हम लोगों को कल अगर मैनेजर हम लोगों को बोलेंगे तुम लोग चले जाओ तो हम लोग कहाँ जाएंगे आज हिमंत विश्व शर्मा इतना अच्छा गवर्नमेंट लोग बोलते हैं लेकिन बागान के लिए हिमंत विश्व शर्मा ने क्या किया हम आज यही अब के डीसी मैम को ये सबमिट करेंगे कि हम लोगों को एस देने के लिए क्योंकि हम यहाँ के आदिवासी के मूल निवासी है लेकिन आज तक जो लोग बाहर से बांग्लादेश से भागते हुए आ रहे उन लोगों को लैंड का पट्टा मिल गया लेकिन हम लोग कैटेगरी कैटेगरी से से बिलोंग बिलोंग करते करते हैं करते हैं लेकिन हम लोगों को आदिवासी नहीं बोल के बागानी के बागानी बना रख दिया है यही हम लोग बोलना चाहते हैं कि हम लोग ओबीसी नहीं है हम लोगों को एस टी और एस टी एस टी एस सी चाहिए हम लोगों का लैंड पट्टा चाहिए वो सब हम लोग आज डीसी मेमोरेंडम के माध्यम से डीसी मैम को बोलेंगे और यही सबमिट करेंगे कि ताकि हम लोगों को सीएम सर एक बार देखें कि हम लोग किस प्रॉब्लम में है किस तरह सिचुएशन से बिलोंग करते हैं आज हम लोग बहुत शांति श्रंखला में रहने वाले बगान के लोग हैं कभी भी हम लोग सिलचर नहीं आए हम लोग सिलचर आने से डरते हैं कि सिलचर में बहुत टाउन के लोग रहते हैं लेकिन आज मजबूरी में हम लोगों को यहाँ पे आना पड़ा क्यूँकि हमारा बात कोई एम पी एम कोई नहीं सुनता है हम लोग बागान में बोल के थक गए आज मजबूरी में हम लोग यहां पे आए हैं कि हमारा सरकार सुने कि और सरकार के थ्रू में मोदी जी को बोलना चाहते हूँ मोदी जी हम लोग इतना प्रॉब्लम में पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं ताकि जॉब मिले और हम लोगों का काट ऑफ जो जाता है ओ बी सी जनरल में कार्ट ऑफ जाता है हम लोगों का प्रॉब्लम होता है ताकि हम लोग को एस मिले थोड़ा रिजर्वेशन मिले तो हम लोग भी हम लोगों का माँ बाप कितना प्रॉब्लम करके दो में हम लोगों को पढ़ाता है कॉलेज सिलचर आने में दो

वोट खत्म हम लोग खत्म तो यही बोलना चाहते हैं एक बार हम लोग आदिवासी को तो अपना मर्यादा दीजिए हम लोगों को एस दीजिए हम लोग का लैंड पाटा दीजिए हम लोग इसी भारत के निवासी हम लोग बाहर से नहीं आए कि हम लोग के इस तरह से लोग दूर छी करें इसी यही बात में रिक्वेस्ट और कुछ नहीं चाहता हमारे नरेंद्र मोदी सरकारें बोले आसार आगे, आगे। जल्दी हमारा उन सरकार गठन करते हमारे भूट लिए तेल उन्हीं আমাদেরকে তিন মাসের মধ্যে জনজাতিকরণ দিবে এবং আমাদের ল্যান্ডপাট্টা দিবে। কিন্তু আজ পনেরো বছর হয়ে গেলেও উনি এখনও পর্যন্ত আমাদের জনজাতিকরণও দেয়নি এবং লেন্ডপাট্টাও আমাদেরকে দেয়নি খালি নিউজ চ্যানেলে বলবে যে আমি আদিবাসীর জন্য এইটা করেছি ওইটা করেছি কিন্তু বাস্তবে গেলে এখনও পর্যন্ত আদিবাসী মানুষ একটা পার্টাও পায়নি অনেক আদিবাসীরা অ্যাপ্লাই করছে কিন্তু রিজেক্ট হয়ে যাচ্ছে কারণ অনেক অনেক মানুষ যে নিজের জমিনের জন্য অ্যাপ্লাই করছে কিন্তু এখনও পর্যন্ত ওনারা পাট্টা পায়নি তাই আমরা এই যে ধর্না কার্যসূচি দুই ঘন্টার হয়েছে এইটাতে আমরা অসম সরকার এবং ভারত সরকারকে ডাইরেক্ট বলতে চাই জলদি দুই হাজার ছাব্বিশের ইলেকশনের আগে আমাদের যে মুদ্রাগুলো আছে এইগুলা যাতে পূরণ না করে তাহলে আমরা ডাইরেক্ট ছাব্বিশে বিজেপির থেকে আমরা সরে যাব এবং আমরা অন্য পার্টি নিয়ে ব্যস্ততা থাকবো এটা